बेनती करूंगा काकू सीराला जी, चरणजीत जी, सक्काली साहब, हरपाल बेदी जी जो संगत च बैठे है, धन्यवाद पप्पी थांदेवाला साहब, मित सिंह जी, मड़ मल्लू साहब, भाई राहुल जी, लप्पी इन्ना खेड़ा जी, काका भाई केरा जी, सारे ही प्रधान साहब नू सन्मानित करनगे। बोले सोनिहाल। ते मैं सारिआं नू बेनती करदा प्रधान साहब दे बोलन तो पहलों नारे लाउणे आ गज के, क्योंकि बब्बर शेर श्रोमणी अकाली दल जिस दी अगवाई दे विच श्रोमणी अकाली दल बुलंदियां ते आ, ते जेड़ा अज कठा आ सरदार सुखबीर सिंह बादल दी अगवाई नू कबूल दिया होया इत्थे सारा पहुंचिया। मैं एक दो नारे लाऊंगा ते सारिआं नू बेनती करूंगा, जिन्हें भी साइड ते खड़े है सारे सत्कार नाल बैठ जाओ वीर बन के, प्रधान जी ने बोलना। श्रोमणी अकाली दल सरदार सुखबीर सिंह बादल, बोले सोनिहाल। प्रधान साहब थोड़े इधर हो जाओ, थोड़े थोड़े इधर हो जाओ, इधर इधर थोड़े इधर हो जाओ, सारे चाली मुक्तियां दी पवित्र धरती मुक्तसर साहिब अज हर साल मंगू हजारां दी गिनती च श्रोमणी अकाली दल बहुजन समाज पार्टी दी समुची लीडरशिप कट्ठी हुई है ते वर्कर कट्ठे हुए है। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਫਤਿਹ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਸੁਰਤ ਸੰਭਾਲੀ ਹੈ ਹਰ ਸਾਲ ਮਾਘੀ ਦੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਇੱਥੇ ਰੱਖੀ ਜਾਂਦੀ। ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਂਗੂ जीप ते मोटरसाइकिल ते इत्थे समूचे वर्कर ते लीडरशिप कट्ठी हुंदी। पिछले दो साल आपा नहीं कर सके कोरोना कारण। अज दे दिन दा इतिहास बड़ी डिटेल नाल श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी दे प्रधान साहब ने ते खास करके गढ़ी साहब ने उदा सारा जिक्र किया। मैं उदे विच डिटेल च जाना नहीं चाहता, मैं इन्ना ही कहना चाहना, सिख कौम एक बहादुर मेहनती कौम है। जिसे भी आप रहने हैं दुनिया के जिते कोने च आप बसे हैं, आप मेहनत नाल सेवा करके अपना नाम कमाया। आ कोरोना का समा दुनिया सी, दुनिया च कनेडा च अमेरिका च फ्रांस विच मैं देखिया, टीवी ते देखिया कि लोकी अपने घरां चों नहीं निकल रहे सी, पर अपने सिख भैन भरावां ने लंगर लाए सी ते जिथे लंगर दी लोड़ पई उथे जाके वरताया भी सी। अपना वो कौम है जिस कौम ने, जिस कौम दे अपने गुरुआ ने अपना वंश वार दिता जुल्म दे खिलाफ लड़ाई लड़न दे, गुरु साहिबान ने अपने आप नू कुर्बान कर दिता दूजे धर्मां नू बचाउण वास्ते। ए जी मिसाल दुनिया दे किसे धर्म च नहीं होनी जै जी शहीदी दी कुर्बानी दी मिसाल अपने धर्म च है। श्रोमणी अकाली दल, श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी,
ਆਪਣੀਆਂ ਕੌਮ ਦੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਆ ਕੋਈ ਬਾਦਲ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ 102 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਆ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਉਦੋਂ ਬਣੀਆਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਹੰਤਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਸੀ ਤੇ ਅਜੇ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਤੇ ਉਦੋਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਸਿਆਸੀ ਫੌਜ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਹੀ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਬਚ ਸਕਦੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਬਚ ਸਕਦੇ ਹੈ ਤੇ ਉਦੋਂ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਸਿਆਸੀ ਫੌਜ ਬਣਾਈ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਲੋਕੀ ਬੜਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਆ, ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਆ, ਜਿਸ ਪੰਜਾਬ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਜ਼ੁਲਮ ਝੱਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਝੱਲਿਆ। ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਤਾ ਸੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਕਰਨਾਟਕ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ? ਕੋਈ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਮਿਲ ਗਈ। ਜੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿਛੜੇ ਗਏ, ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਗਏ, ਪਰਿਵਾਰ ਵੰਡੇ ਗਏ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੰਡੇ ਗਏ। ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿੰਨੀਆਂ ਜੰਗਾਂ ਹੋਈਆਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ, ਜੇ ਬੰਬ ਡਿੱਗੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਡਿੱਗੇ, ਜੇ ਘਰ ਉਜਾੜੇ ਗਏ ਆਪਣੇ ਉਜਾੜੇ ਗਏ ਤੇ ਫਿਰ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੀ, ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, ਉਦੋਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਚਿੰਬੜੇ ਪਏ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਦਿਲੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕਈ ਦਿਨਾਂ 'ਚੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਹੋ ਕੀ ਗਿਆ, ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਆ ਜਦੋਂ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਆਇਆ, ਇੱਥੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੋਰਡ ਲਾਏ ਗਏ, ਲਾਈਨਾਂ 'ਚ ਆਪਣੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਦਸਤਾਰਾਂ ਸਜਾ ਕੇ ਖੜੇ ਆ ਉੱਥੇ, ਉਹਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਸਾਡੇ ਆਇਆ। ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਕੀ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਗਾਂਧੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਟੈਂਕਾਂ ਤੋਪਾਂ ਤੇ, ਖਾਲਸਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਬੰਬ ਚਲਾਏ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਕਤਲੇਆਮ ਕੀਤਾ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ, ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ, ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ। ਆ ਸ਼ਰਮ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਬਿੱਟੂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਦਸਤਾਰ ਸਜਾਈ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਕਰਕੇ, ਉਹਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਦਸਤਾਰ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਸਜਾਈ ਬੈਠਾ। ਯਾਰ ਇੰਨੇ ਗਿਰ ਗਏ ਆਪਾਂ, ਇੰਨੇ ਗਿਰ ਗਏ ਆ ਲੋਕ, ਚਮਚੀ ਮਾਰਦੇ ਇੰਨੇ ਹੋ ਗਏ। ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਆ ਲੜਾਈ ਸਾਰੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਹੈ, ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਲੜਾਈ ਪਾਣੀ ਦੀ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਣੀ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਨਹਿਰਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਘੜ ਗਏ ਆਪਾਂ ਤੜਫਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਮੋਗੇ ਉੱਚੇ ਹੋ ਜਾਣ ਆਪਾਂ ਤੜਫਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਪਾਣੀ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ, ਜੋ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਆਪਣਾ ਵੰਡਿਆ ਗਿਆ, ਜੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹਮਲਾ ਆਪਣੇ ਦੇ ਪੰਜਾਬ 'ਤੇ ਕੀਤਾ ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਆ ਜਿਹੜਾ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀ ਨਹਿਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਆ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਆਪਣਾ ਸੀ, ਰਾਜਸਥਾਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਦਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਾਣੀ ਮਿਲਣ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੈਪੇਰੀਅਨ ਰਾਈਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹਿਰ ਜਾਂਦੀ, ਦਰਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਉਹੀ ਸੂਬੇ ਦਾ ਹੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਧੱਕੇ ਨਾਲ, ਉਦੋਂ ਦਰਬਾਰਾ ਸਿੰਘ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਰਾਜ ਸੀ,
मुख्यमंत्री नूं बनाया, उन्हूं क्या आ दस्तखत कर, मैं पानी देना राजस्थान नूं जिहदा नां रख्या इंदिरा गांधी कनाल। ते दरबारा सिंह ने सिर झुका के दस्तखत करते, जिन्ना पानी सी हले थोनू पता नहीं, जिन्ना पंजाब दा उदों पानी सी अद्धा पानी उदों दस्तखत कर दिता राजस्थान वास्ते। ते हले आपा भुल जाने हैं, ते वोटां आउंदियां कांग्रेस नूं आपा फिर तो गल्लां करन लग जाने हैं। उहदे बाद एसवाइल नहर कि हरियाणे नूं पानी चाहिए, ते वह भी इंदिरा गांधी ने किया। इंदिरा गांधी ने बुला के फिर तो हुक्म किया, आ तो श्रोमणी अकाली दल जो पानी आ बचा लिया, जे एसवाइल नहर निकल जाती तो थोड़े पले कुछ नहीं रहना सी, कुछ नहीं रहना सी। आ तुसी कहने पंजाब दीआं पार्टियां गल करनगियां, आ कांग्रेस वर्गे डक्का तोड़िया नहीं। आ इन्होंने मिला था आजादी के बाद, मैं देखा पिछले 20-25-30 साल 10 साल सरकार रही है, एक चीज दस दौ, एक निशानी दस दौ, झूठ से झूठ से निर्भर पार्टियां। आ दिल्ली दीआं पार्टियां उवें ही आम आदमी पार्टी है, उवें बीजेपी है। जे सच्ची वारस, जे पंजाब दी पार्टी जे सच्ची वारस थोड़ी है, जे थोड़ी जबान है, जे थोड़ी दिल दी धड़कन है, वो श्रोमणी अकाली दल है। बोले श्रोमणी अकाली दल आ सारे बैठे, मेरे चंदूमरा साहब भुंदड़ साहब सारे बैठे है। आ जड़े लोग जी बाहरी लीडरशिप आई है उन्होंने दसना चाहना है, आ सारे लोग जड़े सामने बैठे है मेरे पिता साहब प्रकाश सिंह बादल दे साथी है, नौजवान मेरे वीर हैं। तुसी सारे जानते हो अकाली दल ने की कीता ते दूजे ने कीता। अज आप खेती कर रहे हैं, नहरां जिन्नियां भी बनियां अकाली दल ने ते बादल साहब ने बनाईया है, कसियां जिन्नियां बनियां, खाले जिन्ने बने हैं, थोड़ियां सड़कां रूरल बनियां, सारियां अकाली दल दी देन है। थोड़े घर पिंड पिंड मंडियां बनियां अकाली दल ने। इस इलाके च कोई बह नहीं सकता सी, मैनू लगता जे साहब प्रकाश सिंह बादल मुख्यमंत्री ना होंदे ते आ स्टेज नहीं लगनी सी, इत्थे सारी सेम होनी सी, इत्थे मरगाबियां होनियां सी। जिहड़े नौजवान बच्चे है ओ सीन देख नहीं सकते, जिहड़े सीन असी देखे है जदों पिंडां जांदे बादल साहब ना, मैं जदों दूर दूर तक थानू सेम दिखदी सी, किसे ने नहीं कढ़ी, जे सेम कढ़ी कांग्रेस दे सरकारां आईयां। इत्थे बराड साहब मुख्यमंत्री बने, हरचरण सिंह बराड, उन्हां दा जिन्नी देर मुख्यमंत्री रहे उन्हां दा पिंड डुब्बिया रहा, उन्हां दा खेत डुब्बिया रहा, उन्हां दा स्टड फार्म डुब्बिया रहा। पर जे उत्थों स्टड फार्म नूं पाणी चों कढ़िया ते खेत कढ़िया ते उन पिंड नूं कढ़िया बादल साहब ने आके कढ़िया, ते अपने खिलाफ प्रचार ते प्रचार, झूठे ते झूठा प्रचार, क्यों प्रचार है? मैं पूछना चाहना है, तुसी बादल साहब नूं चंगी तरह जानते हो, तुसी श्रोमणी अकाली दल की लीडरशिप नूं चंगी तरह जानते हो। जदों इन्होंने सारिया ताकतां ने देख लिया कि लगातार 10 साल बादल साहब मुख्यमंत्री बन रहे हैं, इन्हें तो फिर तो सरकार आ जानी है, तो फिर झूठे इल्जाम लाने शुरू कर दते, इल्जाम लाता, बेअदबी कराती। या गुरु की सेवा करने वाली पार्टी, गुरु का भाणा, गुरु के घरे हर रोज मत्था टेकने वाली पार्टी, वर्कर की वह बेअदबी कराउणगे? झूठ बोल पे कहिंदे कौन सी कांग्रेसी, कहिंदे कौन सी दादूवाल वर्गे, जिहड़े सब तो वड्डे दोषी अपने पंथ दे, जिहड़े कौम दे गद्दार है। मतलब ही किसी कौम नूं बदनाम कर दो, पार्टी सिख पंथ की पार्टी नूं बदनाम कर दो, ते आपां गल्लां चा गए हले भी नहीं हटते। तुसी देख लो बेअदबी, पुलिस SIT बना दी पंजाब सरकार ने, पुलिस SIT ने चलान पेश करता, हुण तां केस खत्म हो गया, चलान पेश हो गया,
मैं हुण पुछना चाहना उस चलान आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री ने पेश किया चलान लिया के किया जी बेअदबी मामला जी मुकम्मल कर लिया चलान पेश करता चलान च मैनू आम आदमी पार्टी के लीडरशिप दसे तो कांग्रेस दसे किस अकाली वर्कर का लीडर का ना उहदे च हैगा थोड़ा झूठ सामने आ गया यार तुसी बादल पिंड आ जाओ हर रोज गुरु का उत्थे सेवा करी दी है पाठ करी दा रोज साढ़े पाठ हुंदे है थोड़े घर चले जाओ आप पाठ करते हैं आप जिन्ना सेवा संभाल गुरु घर की श्रोमणी अकाली दल की लीडरशिप से वर्कर तो एच जी पी सी करती है तो हूँ एच जी पी सी खत्म करते लगे है इन्होंने देख लिया सेंटर की सरकार ने कि सिख पंथ की ताकत सिख कौम का पार्लीमेंट श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है सिख कौम की ताकत कि आप एक इंस्टीट्यूशन थले कट्ठे हैं अकाल तख्त साहब की अगवाई थले कट्ठे हैं तो उन्होंने सोचला किया कि असी हुण हुण आपां इहनू कमजोर करिए दिल्ली विच जिहड़ी दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है अज सिख पंथ के कंट्रोल च नहीं है अज आरएसएस ते बीजेपी की सरकार के थले कंट्रोल च है वो चला रहे हैं हरियाणा विच कमेटी बनाई हुणी प्रधान साहब ने जिक्र किया और सिख पंथ रही चुंदे से नुमांदे उन्होंने वोटों का सिस्टम खत्म कर दिता कमेटी अलग बना दी चीफ मिनिस्टर हरियाणा ने बनाई अपने घरे बह के बनाई जिमें प्रधान साहब ने जिक्र किया सारे आरएसएस के मैंबर बना के पाके अपने बनाए अगला हमला कित्थे है श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ते कौन कौन मगर लगे आ दादूवाल वर्गे आ जिहड़े दूजे मंड वर्गे आ जिहड़ियां जाली जी जथेबंदियां वो क्यों नहीं बोलदियां हुण जदों हुण कितें बेअदबी कितें हुंदी है उदों सारे क्यों चुप हुंदे है क्योंकि इन्हां दा निशाना एको है कि श्रोमणी अकाली दल ते बादल परिवार हर चीज जी बादल परिवार हर चीज जी बादल परिवार क्यों उन्हें पता है कि जड़ी एक लीडरशिप हुंदी है बड़ी औखी डिवेलप हुंदी है जे किसी नूं मारना होए उन्हां दी लीडरशिप खत्म कर दिओ अपने आप ही कौम खत्म हो जाती है अपनी लीडरशिप नूं खत्म करन ते लगे है आ ताकत है हुण कहिंदे आ जिहड़ा खड़ा हुंदा है पल्ले कुछ ना होए नहीं जी असीं अकाली दल नूं हुण असीं छोटा भरा बनावांगे अकाली दल ने रहना है केसरी झंडा झूलदा ही रहना तकड़ी का झंडा झूलदा ही रहना मैं पहले भी किसी जगह पे बोलिया सी यार अपना दिल बहुत बड़ा है देखो खालसा जी अपने तो गुजराती किन्ने सियाने हैं आ हिमाचल वाले किन्ने सियाने हैं आई झूठ आ केजरीवाल ने भगवंत मान ने जिथे इन्ने इत्थे बोले ना आ सारे उत्थे बोले है उत्थे भी क्या थोनू आ कर दांगे आ कर दांगे आ कर दांगे पर उन्होंने कहा नहीं चक के बर मरे असी तो बड़ा समझाया सी पहले भी कि आ ठग है चोर है आप रोज अरदास कर देंगे राज करेगा खालसा राज करेगा खालसा अरदास कर दे ना आप करते हैं अरदास अपना राज करेगा खालसा इथे इथे तुसी कंधा दे लिखता आम आदमी ने एक मौका दे दो केजरीवाल नूं ते अपने सारे खालसा पंथ ने केजरीवाल नूं राज देता एक मौका केजरीवाल नूं एम ने कहा कि पंजाब का कोई नाम लिखता है केजरीवाल बाहर का नाम लिखता कि सारे ने देता ते केजरीवाल ने की किया तुसी देख ही लिया अज जो हालात है मैं तुहानूं दसना चाहना जो हालात बन गई है मैनूं डर है ਇਹ ਜੇ ਚਾਰ ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਹਾਲਾਤ ਵਿਗੜ ਜਾਣੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ ਦੋ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਹੁਣ ਨੋਟ ਕਰ ਲਿਓ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਤਾ ਹੈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਆ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਆ ਹੋ ਗਈ ਹੈ
कि अज कोई व्यापारी कोई पैसे वाला कोई इंडस्ट्रियलिस्ट पंजाब च रहने तैयार नहीं है। सारे फरौतियां दे टेलीफोन आए हैं, सारे तो करोड़ों रुपये गैंगस्टर ले जाते हैं। अज पंजाब दे लोग पहले की आते यूपी बिहार तो लोग इत्थे काम करन आते सी, ते अज की हो रहा पंजाब दे इंडस्ट्रियलिस्ट सारे यूपी जान लग गए, कहिंदे इत्थे नहीं रहना। जिहड़ा जी करदा लुट खड़दा। तुसीं रात नूं कोई अपनी भैणां ते माता कोई बाहर नहीं तुर सकती, मिंट चाके बालियां खोल लैणगे, पर्स खोल लैणगे, गोली मार देणगे। आ कोट भाई बेचारा पिंड है, गरीब गरीब परिवार, 7 किले जमीन है यार, 7 किले, 30 लाख रुपया वो तो मंगते 7 किले वाले, 30 लाख नहीं दिता तो बेचारे बच्चा मार दिता। अच्छा कल मैं अखबार पढ़ रहा सी, देखो हालात की हो गई इत्थे। गिदड़वे विच मैनूं दस्या एक अपहाज बंदा अपने वो साइकिल ते, जिहड़ा अपाजां कोल अपाज बेचारे साइकिल हुंदा है उहदे ते जा रहा सी, आ चोर आए उहनूं साइकिल तो लाया ते उस साइकिल ही चक के लै गए, उहदे व्हील चेयर जिहड़ी हुंदी है उह व्हील चेयर ही लै गए। ते आ हालात बन गई कि आ सूबा किवें चलूगा, कोई फिक्र नहीं भगवंत मान नूं, कोई फिक्र नहीं, बस दारू पी के बैठा रहिंदा, कोई चिंता ही नहीं पंजाब च कोई जिउंदे मरे। दूजी गल जिहड़ी वड्डी होण वाली है, जिहड़ा वड्डा नुकसान होना है बिजली दा होना है। तुसीं याद करो जदों कैप्टन दा राज सी, सब तो पहले 8-8 घंटे कट लगदे सी, असी मेहनत करके तिनका तिनका इकट्ठा करके थर्मल प्लांट ला के बिजली सरप्लस कीती, पर ना कैप्टन ने कभी नवा यूनिट लाया तो इन्होंने की करना सी, अज फिर तो कट लगन लग गए। हुण तुसीं कहिंदे कि असी 300 यूनिट फ्री दिते है, होना की है अगले सालों च आ सारी बिजली खरीद रहे हैं बाहरों, अज 6 रुपये यूनिट बिजली खरीद रहे हैं, गर्मियों च 10 रुपये खरीदेंगे, अगले साल 15 रुपये यूनिट खरीदेंगे, उसके बाद 20 रुपये यूनिट खरीदेंगे। पर थोड़े बिल दसो कितने जाएंगे, बिजली नहीं होनी बाहर थोड़े को देन नू। ते फिर अकाली दल नू ही आके वापस बिजली सरप्लस करनी पैनी है। आ हुण करजा जिन्ना चढ़ाता इन्होंने, मैं थोनू गल्लां दसना चाहना जो सच्चाई है, इन्ना मंगू कोई झूठ नहीं असी कित नहीं गल की। जदों का पंजाब बनिया उतों लेके आ 2017 तक जो अपनी सरकार सी, टोटल करजा पंजाब ते 182 करोड़ सी, 1,82,000 करोड़ तकरीबन 60 साल। कांग्रेस के मुख्यमंत्री कैप्टन आया पिछले 5 साल 1,00,000 करोड़ करजा वधाता, 1,82,000 करोड़ 60 साल बनया, तो 5 साल 1,00,000 करोड़ बन गया, वधाता इन्होंने 1,00,000। क्यों कम किया नहीं, आमदन वधाई नहीं, करजा लेंदे गए, सरकार अतरबाह करती उवें। पर हुण केजरीवाल ने भगवंत मान ने 8 महीनों 30,000 करोड़ रुपया ले लिया, 8 महीनों 30,000 करोड़ रुपया करजा करजा ले जाते हैं। होना की है ऐजा पंजाब की हालात बन जानी है, इतने सारा कुछ ही हिल जाना है। मैं आई कहना चाहना यार, हर साल आप कट्ठे होने हैं तो सारे जो आप फैसला करते हैं आप कितने सोच समझ के फैसला क्यों नहीं करते। आप जिहड़ा आउंदा है एक मौका इन्हू दे दियो, एक मौका इन्हू दियो, एक एक मौका मतलब अपनी नैक्सट जनरेशन का तबाही करानी। जो बंदा आप ड्राइवर रख दिया घरे, आप कोई काबिल ड्राइवर रख दिया ना, अनपढ़ जरा नाड़ी हो उन्होंने तो नहीं रखते, जे नाड़ी नू एक मौका दोगे थोड़े बच्चों का कितने एक्सीडेंट करके दूंगा। हुण भगवंत मान आया चुटकले सुनाउण वाला, जिंदगी कोई डक्का तोड़िया नहीं, चुटकले सुना ला के मुफ्त पैसे मिलते रहे। असीं तो उदों भी कहा सी झूठ ते झूठ है, आ दे दांगे वो दे दांगे, एक चीज नहीं, एक चीज जो कहा सी
अपनिया बीबिया घरे खुश कर दी उन्होंने, 1000 रुपया हर बीबी महीने देवे, कोई आ गया 1000 रुपया, घर घर नौकरी देवे, आ गई नौकरी, नौकरी की देनी सी। अज पंजाब मैं तो पहले बुला रहे ने दसिया, अज पंजाब का मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री पंजाब का नहीं चला रहा, हो की रहा है तू देखो, राज्यसभा दे एम पी बने, अद्धे एम पी दिल्लियों दिल्ली के रहने वाले या दिल्ली दे पंजाब ना लेना देना नहीं है। आ जड़े एडवोकेट जनरल दे दफ्तर च वकील रखे, 90% सारे वकील दिल्ली तो है केजरीवाल दे जिहड़े पंजाब दे दफ्तर च है। हुण लाइनमैन 2100 लाइनमैन भर्ती होया, 700 बंदा हरियाणे का भर्ता ही होया उहदे च, ते फिर अपना पंजाब का की हो रहा, पंजाब उजड़ी जांदा है। मैं आई फिर तो बार बार आई गल दिलों करना चाहना है, अकाली दल नूं बचा लो, अकाली दल नूं तगड़ा कर लो, अकाली दल थोड़ा परिवार है, अकाली दल थोड़ा घर है, अकाली दल पंजाब का वारिस है। आ अकाली दल ना मेरी जायदाद है ना थोड़ी जायदाद, अपनी सारयां दी जायदाद है। जे आपां छोटी छोटी गल्लां करके इन्हां दी सुन के आ जिहड़े पंथ दे दोषी है, आ जिहड़े कौम दे गद्दार है, जिहड़े पिट ते छुरा मारन वाले है, उन्हां दी गल्लां च लगांगे, अपनी मां पार्टी नूं कमजोर कर जांगे, थोड़ी आवाज खत्म हो गई, थोड़े उत्तों टैंकां तोपणा थोनों उत्तों रोल देणगे सारे। मैनू कल सिक्किम तो फोन आया, कहिंदी साडी समस्या है, कोई साडे उत्थे सिख कई सिक्किम च रह रहे सी सिख भैण भरा, उन्हां दी टैलीफोन मैनू क्यों आया, क्योंकि उन्होंने समझा कि अकाली दल से, मैं तो जानता नहीं सी उन्होंने कि अकाली दल के वर्कर से उत्थे, पर उन्होंने किया क्योंकि उन्हें पता है कि इन्हों साडा की आवाज है, जो लड़ाई लड़ सकता अकाली दल है, जे तुसी वो किला ही पट दोगे तो फिर थोड़ी आवाज सुनने वाला कितने नहीं। देखो अकाली दल की सोच मैं क्लियरली दसना चाहना है, अकाली दल की सोच है कि पंजाब आ अपना घर है, पंजाब तां तरक्की करूंगा जे इत्थे अमन शांति रहूगी, भाईचारे सांझ रहूगी। अकाली दल गुरुआं दे दसे हुए रस्ते ते चलण वाली पार्टी है, अपने गुरुआं ने आपां नूं दस्या सरबत दे भले की गल कीती है, किते आपां सिखां दी घरे की गल नहीं करदे, आपां सरबत दे भले की गल करदे हैं, अपने गुरुआं ने दूजे धर्म नूं बचाउण वास्ते अपनी जान कुर्बान करती है, तो वड्डी मिसाल की है। सो जिहड़ी पार्टी सरबत दे भले की गल करन वाली है, जिहड़ी पार्टी अमन शांति की गल करन वाली है, जिहड़ी पार्टी भाईचारे सांझ की करन वाली है, वह तो उहदी मुकाबला पार्टियां कर रही हैं जिहड़ियां एक एक कोई बीजेपी वह लड़ा के बीजेपी सोच है लड़ाउणा, कांग्रेस की सोच है झूठ बोल के फिर तो हमले करने, ते एजियां पार्टियां अपन बर्बाद कर देनगियां। इस करके अज तुसी हजारां की गिनती इकट्ठी हुए हो, तुसी थोड़ा प्यार देख के मैं सिर झुकाउणा थोनू, तुसी सारे ही मेरे पिता दे साथी हो, मेरे बादल साहब थोड़े अपने सारे परिवार के मुखी साहब प्रकाश सिंह बादल है। देखो उन्हां दा जीवन मैथों वध थोड़े नाल प्यार उन्होंने किया है, मन लगता थोड़े हर घर च गए होने हैं, बादल साहब हर घर च गए होने हैं, थोड़े हर बजुर्ग के दुख सुख च आए होने हैं, थोड़े व्याहों च आए हैं। एज ए लीडर कली अकाली दल च ही है, इन्हों च नहीं है, आ तो बिट्टू वर्गे चापलू सोना पार्टी च है जेड़े कह रहे हैं। बिट्टू नूं दसना चाहना है, राहुल गांधी ने फिर भी तैनूं प्रधान नहीं बना, भावें तू एडा वड्डा तू बयान दे दिता, इन्हें कुछ नहीं करना। आ जिन्हें भी चापलूस है, जिन्हें भी कौम के पिट से मारन वाले है, उन्हें हशरी आ हुंदा है, आ दादूवाल का भी हशर सही होया, पिट से कौम के शुरा मारिया, तो अज वह भी रुड़ता फिरदा है। ऐसे गद्दारों को पछाणीए, अपनी मां पार्टी को तगड़ा करिए, विश्वास रखो साढ़े ते, थोड़ी लड़ाई लड़ते रहेंगे, अपना सिर वड्या जाए पर असूलों तो पिछे नहीं रहेंगे। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। बहुत बहुत धन्यवाद सारी संगत का, मैं माफी मांग